नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं करूँगा अनबॉक्सिंग बोट की जक्त माइक्रो यूएसबी केबल वर्जन 3 की। तो इससे पहले मैंने अनबॉक्सिंग इसकी करी थी रियलमी बड्स 2 की। अगर आपने नहीं देखी है तो आपको आई बटन दिख रहा होगा, वहाँ पे जाके देख सकते हैं, वरना आप मेरे चैनल पे जाइए और वहाँ पे वीडियो अपलोड हो गई होगी। तो आप वो देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जी इसकी पैकेजिंग, ठीक है। ये सुंदर सी पैकेजिंग आती है, बिल्कुल ब्राउन और ब्लैक कलर में, ठीक है। एकदम रग्ड टाइप पैकेजिंग है, जैसे इसका नाम है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है बोट प्लग इनटू निर्वाणा, जो इनका टैगलाइन है। और इसमें मैं बता देता हूँ ये केबल क्या क्या सपोर्ट करती है। मैं थोड़ा फोकस कर देता हूँ। तो सबसे पहले तो ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है, 2.4 एम्पियर लिखा हुआ है। डाटा सिंक की स्पीड है इसकी 480 Mbps। 2 ईयर की इसकी वारंटी है फ्रॉम द डेट ऑफ परचेज, ठीक है, नॉट फ्रॉम द डेट ऑफ मैन्युफैक्चर। तो मतलब जब आपने परचेज करी है तब से आपकी वारंटी शुरू होगी, ठीक है। और ये यहाँ पे लिखा हुआ है पेंट्स लाइफ फ्रेंड 10,000 प्लस है। तो आइए देख लेते हैं पीछे क्या है। पीछे है ये मतलब इन सब में कनेक्ट हो जाएगी, ये सब मतलब बेसिक है। और यहाँ पे इसमें लिखा हुआ है प्रीमियम ब्रेडेड केबल है। इस साइड देखेंगे तो यहाँ पे मेटलिक अलॉय का कवर दिया हुआ है। और यहाँ पे है मेटलिक एल्यूमिनियम की टिप, जो ये आगे दोनों साइड है, ठीक है। बाकी नीचे ये इम्पोर्टेड वगैरह लिखा हुआ है। एमआरपी इसकी 799 800 रुपीज़ लिखी हुई है, बट ये सेल में मुझे पड़ गई थी 100 रुपीज़ की सिर्फ, ठीक है। तो 800 की है, बट सेल में मुझे रिपब्लिक डे सेल से मंगाई थी अमेज़ोन से, तो ये मुझे 100 रुपीज़ में पड़ी थी। और यहाँ पे 2 ईयर की वारंटी लिखी हुई है इस साइड में, बाकी कुछ ऐसा खास है नहीं, ठीक है। तो आइए इसे खोल देते हैं। तो ये तो आगे सबसे पहले बोट की तरफ से एक कार्ड आया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये वारंटी कार्ड आया है, 2 ईयर मैन्युफैक्चरिंग वारंटी का। तो इसमें लिखा हुआ है कि अगर वारंटी क्लेम करनी हो तो ऐसे ऐसे आप या तो इनकी साइट पे जाइए, या इन्हें मेल कीजिए, या नंबर दिया हुआ है उस पर कॉल कर लीजिए। और यहाँ पे ये कायला एडवानी एक्ट्रेस है, उसकी फ़ोटो लगा रखी है, जो इनकी ब्रांड एम्बेसडर है। और पिछली साइड वो थे, हाँ, ये कार्तिक आर्यन, ये भी इनके ब्रांड एम्बेसडर है। तो आइए अब मेन चीज़ निकाल लेते हैं। तो और कुछ भी नहीं है बॉक्स में। तो ये चीज़ आ गई लीड की। तो केबल की लेंथ की बात करूँ, काफ़ी लंबी है, शायद 1.5 मीटर की केबल है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो केबल क्वालिटी बहुत अच्छी है, मतलब बढ़िया लग रही है, ऐसे ही टूटने वाली नहीं है। यहाँ पे मतलब बेसिकली जो टूटती है तो यहाँ से टूटना शुरू होती है, बट यहाँ पे इसमें जो मजबूती देख रहा हूँ मैं, जिस हिसाब से हाथ में फील कर रहा हूँ, तो वो काफ़ी अच्छी है। और केबल की भी मतलब जिस प्रकार से इन्होंने बताया हुआ है कि ब्रेडेड केबल है प्रीमियम उसकी, तो बिल्कुल प्रीमियम क्वालिटी की लग रही है केबल। तो ये आराम से 2 साल की मतलब वारंटी इन्होंने सोच समझ के ही दी है, 2 साल तक, तो क्योंकि ये कहीं नहीं जाने वाली। हाँ, ठीक है। और बाकी ये टाइप बी केबल है, टाइप सी केबल नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं, टाइप बी सारे डिवाइसेस में कनेक्ट हो जाएगी। और मैं आपको कनेक्ट करके भी दिखा देता हूँ कि कैसे, मतलब वो तो आप सभी को आते ही है, बट फिर भी एक बार उसके साथ कनेक्ट कर लेते हैं फ़ोन के साथ और देख लेते हैं सही चल रही है नहीं। तो ये रहा हमारा फ़ोन। तो इसमें मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। ये इस पे फ़ोन मुझ पे रखा हुआ है। हाँ, तो अब यहाँ पे लाइट देख सकते हैं, जल चुकी है, मतलब परफेक्ट वर्किंग है। यहाँ पे देख सकते हैं 5% चार्जिंग। तो ये बिल्कुल सही चल रही है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं आ रही। और बाकी सब तो कुछ ऐसा खास है नहीं, नॉर्मल केबल है। आपको चार्जिंग के लिए अगर मंगानी हो तो मंगा सकते हैं, अच्छी केबल है। डाटा ट्रांसफ़र के लिए यूज़ हो सकती है। स्पीड मैंने आपको बता दी, 480 Mbps की डाटा सिंक की इसकी स्पीड है। और केबल की क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम है, तो ये आराम से काफ़ी दिनों तक, मतलब जल्दी ख़राब होने वालों में से नहीं है। और चार्जिंग के लिए मतलब ये फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करती है, तो बढ़िया चीज़ है, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। केबल के मामले में बताऊंगा, काफ़ी अच्छी प्रीमियम क्वालिटी लगी मुझे इस केबल की, ठीक है। तो दैट वाज अ थम्स अप फॉर दिस केबल। यू कैन परचेज दिस केबल इफ़ यू वांट। और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, और हेल्पफुल लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके मेरा मनोबल जरूर बढ़ाएं। और ऐसे ही आगे वीडियो देखने के लिए चैनल पे अपना प्यार बनाए रखें। सो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। विल मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन, गुड बाय।